तो भाई अभी चल रहा है बोनस इवेंट और हमारा 30 का एयर ड्रॉप आ गया है। तो अब इसे क्लेम करते हैं और देखते हैं हमारे इस डायमंड से क्या निकलता है। और हमें यहाँ पर 300 के बदले और 300 डायमंड मिल चुके हैं, जिससे कि हमारे 600 डायमंड हो चुके हैं। देखते हैं इससे क्या निकलता है और हमें चाहिए एंट्री एनिमेशन। तो भाई हमने यहाँ पर फटाफट से स्पिन मारना चालू किया। पहले स्पिन में हमें कुछ नहीं मिला और सेकंड स्पिन में कांग्रेचुलेसन हुआ, लेकिन डॉक्टी सैल्यूट बॉस का स्पिन दे दिया। फोर्थ में भी कुछ नहीं मिला, फिफ्थ में भी। और यहाँ पर हमारे डायमंड ख़त्म हो चुके थे, तो हमने 50 का फिर से लेवल अप पास लिया और 200 हमें बोनस के डायमंड भी मिल गए। और हमारा लास्ट स्पिन बचा था, ये हमने मार दिया और यहाँ पर कांग्रेचुलेसन ही हमारा निकल चुका है। अब इसको लगा कर देखते हैं और भाई लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना।